आपका है ना अपना खींच लो भाई साहब। तो उसको भी नहीं खींचा जाएगा। किधर खड़े हो आप? आ जाओ यार, फोटो खिंचवा लो अपने साथ यार। आ जाओ यार प्लीज यार। क्या देख रहा है यहाँ पे? सामने क्या देख रहा है? भाई बैठे हैं यार, लड़के आए। लोंडियाबाजी करना आया यहाँ पे? कौन लोग यार? तू भाई सब झूला झूल रहा है। बताऊँ तुम्हें अभी यहाँ पे खड़े थे ना सर। लोंडियाबाजी करवाऊँ? जानता तो तुम हम आधा घंटे से देख रहा है, तुम हमको देख के रहो, पहले ये बताओ। किधर? आधा घंटे से देख रहा है तुम। तुम्हें देख रहे हैं? हाँ यार भैया कैसी बातें कर रहे हो यार। भाई मजाक नहीं कर रहा मैं। ना है तो मैं देख हैं? है तो मस्ती ले। वहाँ खड़े थे जब भी देख रहे थे, यहाँ को आए जब भी देख रहा है। रिक्वेस्ट है भाई आपके से। अरे अरे हीरो लग रहे हो आप लोग। सही से लेना भाई। भाई कर कौन दिया है यार, बताओ यार। है? कर कौन दिया? और इधर अभी तुम सब खड़े कौन कर दिया बताऊँ तुझे अभी? यार भाई कोई कर आओ इधर को ये बताओ यार। कौन था यहाँ को? इधर कौन खड़ा था यहाँ पे अभी? कौन था यहाँ पे अभी? इधर को ला है बोला। इधर आओ, इधर आओ। 2 मिनट हुए नहीं आओगे हमें। तुम वहाँ पे क्या देख रहे? सामने इधर क्या देख रहे? लड़कीबाजी करना। भाई 2 मिनट नहीं हुए एंट्री होगी हमारी। 2 मिनट नहीं हुए एंट्री होगी हमारी। मेरे भाई यार कम से मैच भी खेल। ना बता दो क्या चाह रहा हो? सब भाई साहब की बातें हैं यार। ना बता क्या चाह रहा? तो भैया हम तुमसे यार कुछ कह रहे हैं यार। क्या देखता देख ना रहा तू किसे? मुझे? मैं क्या देखता है यार? वहाँ खड़ा जब भी देख रहा, वहाँ खड़ा जब भी देख रहा। देख रहा था ना वहाँ पे, हम वहाँ बैठे तब भी देख रहा था। बता अरे ना यार। अरे तुम्हें क्या देखते हैं? वो कह रहा था तुम्हारे पास कैमरा था ना। अभी यहाँ हाँ तो हम तो फोटो शूट करना आया अरे ये कह रहा था यार मैं इनसे कैमरा लेकर थोड़ा फोटो अपना फोटो खींच लूं। जय तुम तो हमसे बात करना आते हैं ना, फोटो खींच दो हमारे। सुनो भाई, तुम तो देखे जा रहा हो। तुम पे कैमरा था ना तो मैं फोटो खींच के बताओ क्या कह रहे थे? जैसा फोटो जैसा खींचते हैं और कैमरा पकड़ फोटो खींचते हैं। क्या कह रहे थे भाई साहब? कुछ कह रहे थे आप? कुछ ना ना बता दो कुछ कह रहे थे तो। आप भी आ जाइए। कैसा आ रहा भाई? दिखा दो तुम्हें कैसा आ रहा यार। खैस तो पहले कैसा नहीं है अभी? क्या लिया है ये? वही है फोटो। देख लो सही से देखो। कैसा आया? भैया मैं कहती हूँ खड़ा हो। ये लौंडियाबाजी कर रहे हैं ये। भाई यार कुछ नहीं करा, झूला झूला तुम करा हो तो भाई। आप बताइए मुझे। बताओ सुनो। फैमिलीज आती हैं। पता है मुझे भाई, मगर लोंडियाबाजी नहीं कर रहा। अच्छा बैठ अब जा कर रहो, बात तो सुनो। जा रहे हैं। क्या हो गया? भाई यहाँ आओ दो सारे लोग। अरे कोई टेंशन ना है। यहाँ आओ सारे लोग। हम लोग जो ना वीडियो शूट करते हैं यूट्यूब पर। कहाँ? और सामने वो वीडियो कैमरा लगा हुआ है, प्रैंक कर रहे थे। कौन सा चैनल है तुम्हारा? मजाक कर रहे थे भाई, बुरा मत मानना कोई भी। मानने की बात ही नहीं है। बात तो सुन लो। कैमरा लगा हुआ उधर। हाय कर दो जरा। बाय। प्रैंक कर रहे थे, मजाक कर रहे थे यार, सामने उधर कैमरा लगा हुआ है।